आइए ग्रामर की बात करते हैं। आर्टिकल एन और द। इसी खेल, गेम, ऋतु, सीजन, त्योहार, पर्व, फेस्टिवल और बीमारियों के पूर्व किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होता है। बीमारियों अर्थात डिजीजेस, DISEASES, इन सब के पूर्व किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। एक बार पुनः दोहरा दे रहा हूं। खेल, गेम्स, ऋतु, सीजन, पर्व, त्योहार, फेस्टिवल और बीमारियों, डिजीजेस के पूर्व किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जाता है। इज दैट क्लियर? कुछ बीमारियां हैं जैसे मम्प्स, कंठमाला रोग, तो उसके पहले द लगता है, द मम्प्स। मीजल्स, MEASLES, खसरा रोग, द मीजल्स। फ्लू, एक प्रकार का बुखार, द फ्लू। हिचकी, हिकअप्स, HICCUPS, द हिकअप्स। प्लेग, एक महामारी है, द प्लेग। इनके पहले आर्टिकल द अवश्य लगाया जाता है। शेष के पूर्व, न तो खेल के पूर्व, न तो पर्व के पूर्व, न तो ऋतु के पूर्व और न ही बीमारियों के पूर्व किसी भी आर्टिकल का प्रयोग न करें। गेट दैट? ओके, एग्जाम्पल दो आपको दे देता हूं। शी हैज लॉन्ग बीन सफरिंग फ्रॉम cholera, CHOLERA। She has long been suffering from cholera। कॉलरा के पहले किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जा रहा है। She, दूसरा एग्जाम्पल, Sheela had an attack of smallpox। smallpox एक शब्द है, SMALLPOX। Sheela had an attack of smallpox। smallpox जो बीमारी है उसके पूर्व किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया जा रहा है। तीसरा एग्जाम्पल, क्रिकेट इज द मोस्ट पॉपुलर गेम इन इंडिया। क्रिकेट इज द मोस्ट पॉपुलर गेम इन इंडिया। अब देखें, क्रिकेट गेम का नाम है, उसके पहले किसी भी आर्टिकल का प्रयोग नहीं किया गया है। चौथा एग्जाम्पल, आई गो टू शिमला इन स्प्रिंग। मैं बसंत ऋतु में शिमला जाता हूं। आई गो टू शिमला इन स्प्रिंग, बट डे इन विंटर। लेकिन वे लोग शिमला कब जाते हैं? जाड़े में। तो अब देखें, विंटर के पहले ऋतु है, कोई आर्टिकल का प्रयोग नहीं, और स्प्रिंग के पहले ऋतु है, कोई आर्टिकल का प्रयोग नहीं। आई गो टू शिमला इन स्प्रिंग बट डे इन विंटर। यू गेट दैट? इनके उदाहरण इन रिटन फॉर्म, लिखित रूप में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं प्रेषित कर दूंगा।